यूँ तो आंवले को किसी भी रूप में खाया जा सकता है, लेकिन अगर चटनी बनाकर खाई जाए तो बहुत ही उत्तम। यह आँखों की रोशनी के लिए रामबाण का काम करती है। घने बालों को और काला करे, लीवर को साफ करे और चेहरे के आसपास की झुर्रियाँ हों उनको साफ करे। त्वचा का निखार इतना बढ़ जाता है कि किसी भी दूसरी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। साथ में मोटापे को भी कम करता है। तो ये मैंने लगभग 250 ग्राम के करीब आंवला लिया है। ताज़ा आंवला ही हो दोस्तों। ये मैंने अच्छी तरह 2-3 बार धो लिए हैं। इनको हम बारीक टुकड़ों में काटेंगे और यह खून को एकदम साफ कर देता है और उसका जो संचालन है वह नियमित रूप से हो जाता है। साथ में विटामिन सी का अच्छा स्रोत है ये। कब्ज से राहत दिलवाए, पेट की अनेकों बीमारियों को स्वतः दूर कर देता है, शरीर को डिटॉक्सिफाइड करता है। रोजाना अगर खाली पेट ठंडे पानी के साथ लिए जाएं तो ऐसी कोई पेट की बीमारी ना होगी जो दूर ना हो सके। यह पेट की आसपास की जो चर्बी होती है, फैट होता है, उसको भी दूर कर देता है। तो हम इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। जो बीज होता है उसको हम निकाल लेंगे। ये काफ़ी बड़ा होता है। उसके बाद देखिए, ये इस तरह से मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। आप छोटे बड़े जैसे मर्जी चाहें वैसे कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसे चटनी बनानी है तो मिक्सी में हम इसे पीसेंगे। साथ में ये मैंने 3 छोटे आकार वाली हरी मिर्च ली है। ये थोड़ी तीखी होती है तो 3 ही काफ़ी हैं, लगभग 250 ग्राम आंवले में। आप चाहें तो इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। इनके हम टुकड़े कर लेंगे। ज़्यादा छोटे टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और इन्हें हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। ये साथ में मैंने लिया है 1 गुच्छा हरा धनिया, ताज़ा ही हो। अच्छी तरह से धो लें इसे, मिट्टी के कण लगे होते हैं इसमें, तो आप इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। उसके बाद हम एक मिक्सी का जार लेते हैं। इसमें हम हमारे कटे हुए आंवले के टुकड़े हैं उनको डालेंगे। उसके बाद कटी हुई हरी मिर्च ताज़ा, ये 1 बड़ा चम्मच मैंने लिया है, सवा बड़ा चम्मच के करीब सौंफ, और ये लिए है ऑर्गेनो सीजनिंग और पुदीना, अजवाइन 1 छोटा चम्मच, खुशबू और पेट के हाजमे के लिए बहुत ही उत्तम। उसके बाद हम मिक्सी का ढक्कन बंद करेंगे और इसे बड़े आराम से चलाकर हम पेस्ट बनाएंगे। इसको पहले हमें दरदरा ही बनाना है। मिक्सी को 1-2 बार रोक कर चलाएं। देखिए, ये हमारा दरदरा सा पेस्ट बन गया है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें धुला हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं। साथ ही मैंने डाला है इसमें गुलाबी नमक। अगर आप धनिए के छोटे टुकड़े कर लेंगे तो यह पेस्ट जो है हमारा, यानी जो चटनी है, यह जल्दी बन जाएगी। ये मैंने यहाँ पर साबुत ही डाले हैं। थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप इन्हें काट कर ही बनाएं दोस्तों। देखिए, बाहर से ही कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए, ये हमारा दरदरा पेस्ट बन गया है। इसे आप अपने स्वाद के अनुसार, अगर जितना पतला आप चाहें उतना कर सकते हैं। आप इसमें पानी भी डाल लें हल्का सा, ताकि जल्दी घुल जाए। उसके बाद मैं लगभग 3 बूंद के करीब केवड़ा डाल रहा हूँ इसमें, खुशबू के लिए। बहुत ही प्यारी खुशबू आ जाती है दोस्तों। उसके बाद हम फिर दोबारा अपने मिक्सर को चलाएंगे, ताकि जो खुशबू है हमारी, वह हमारी चटनी के कण कण में समा जाए। देखिए,
बहुत ही सुंदर। आप इस तरीके से अगर एक बार बनाएंगे तो आप हफ्ते में 2 या 3 बार तो बनाना ज़रूरी समझेंगे, लेकिन अगर एक बार बनाएं तो 2-3 हफ्ते तक यह चल जाती है। बहुत ही प्यारी खुशबू। दोस्तों, आप इस तरह से ज़रूर बनाएं। मैंने एक बार और मिक्सी चलाई है, तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है, न गाढ़ी है न पतली है। आप इस तरह से ज़रूर बनाएं, कई दिनों तक ये चलती है। सुबह खाली पेट ज़रूर लें तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो खाने के लिए तैयार है ना, आप अलग प्लेट में निकाल लें और आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। समोसे, कचौरी, चावल या रोटी के साथ, कभी भी, सुबह दोपहर शाम। तो मिलते हैं दोस्तों अगली रेसिपी में। बाय बाय।